So I'm not going into the definition of a debenture because we all know that debenture is a type of loan. It is given on certain terms and conditions. Mandatory interest is payable at the end of the year or at the end of the period. Principal is repaid at the end of the tenure, right? And debenture is issued either on security or without security, right? Or that leads to the types of debentures. Ki wo convertible hai, non-convertible hai, convertible into preference shares hai, convertible into equity shares hai, non-convertible debentures hai, which will have to be paid off at the end of its period, etc., etc. तो एक जो लॉन्ग टर्म डेट होती है उस वर्ड से ही डिबेंचर शब्द बनकर तैयार हुआ है. सो इट इज अ रिटन एक्नॉलेजमेंट बाय अ कंपनी, राइट, व्हिच गिव्स यू अ गारंटी दैट दे विल गिव यू अ मनी, अ डेट ऑन सर्टेन टर्म्स एंड कंडीशंस. ऑन द टर्म्स द इंटरेस्ट विल बी पेड ऑन पीरियोडिक बेसिस एंड द प्रिंसिपल अमाउंट विल बी रीपेड एट द एंड ऑफ द टेन्योर. ठीक है जी, तो इसमें कोई ज्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं है. अब जो डिबेंचर्स के टाइप्स हैं उसको मैंने आपको कुछ तो बता दिया ऑलरेडी. एक नेकेड डिबेंचर्स इसमें लिखे हैं विच आर नॉट सिक्योर्ड बाय एनी काइंड ऑफ सिक्योरिटी, राइट, कोई सिक्योरिटी उसके अगेंस्ट नहीं दी है आपने और आपको डिबेंचर देने के लिए कोई तैयार है, राइट, दैट्स इट्स अ लॉन्ग टर्म डेट विदाउट सिक्योरिटी, बेसिक, वेरी वेरी बेसिक. सिक्योर्ड डिबेंचर्स, यू नो सिक्योर्ड डिबेंचर्स आर सिक्योर्ड अगेंस्ट against a property, against a security, against shares, whatever that quicksilver thing that you can give. ठीक? Registered debentures होते हैं कि जो आदमी या जो company अपने नाम से register कराता है debenture को, that is called registered debentures, right? Bearer debentures, negotiable instrument, check की तरह इस्तेमाल होता है, bill of exchange की तरह इस्तेमाल होता है. Whoever carries, that becomes the debenture for that person. For that company, जिसके पास है, that person becomes the bearer. Check की तरह होता है. जिस आदमी के हाथ में है, उसका debenture है. He is liable to give you the long-term debt. Convertible, non-convertible, and redeemable, irredeemable. मैंने आपको बता दिया. Issue of debentures. Let's start. What is issue of debentures? ठीक. Issue of debentures. अब इसकी definition से हम लोग समझ चुके हैं कि debenture issue कैसे होगा. एक कंपनी आपको रिटन एक्नॉलेजमेंट देगी कि ओके अगेंस्ट सिक्योरिटी और विदाउट सिक्योरिटी आई एम गोइंग टू गिव यू द लोन ऑफ दिस अमाउंट, इतने इंटरेस्ट के लिए, इतने पीरियड ऑफ टाइम के लिए और इतनी गारंटी पर, सिक्योरिटी पर या विदाउट सिक्योरिटी पर, और इसका प्रिंसिपल इस टर्म के खत्म होने पर, 5 साल 10 साल के खत्म होने पर आप मुझे इसका प्रिंसिपल रिटर्न करेंगे, राइट. सो व्हाट आर द अकाउंटिंग एंट्रीज दैट यू विल मेक when the debenture is issued for cash, when the debenture is issued for cash, when you receive the application money for the debenture, bilkul share ki tarah hi hai ye, you will debit the bank account and you will say debenture application account debit. Theek hai, jab aapne debenture issue kiya aur kisi ne us debenture ke against aapko written acknowledgement diya, loan denge, to us pehli application aapne issue kari market ke andar, somebody acknowledged it and gave you the signing amount kind of, जिसको बोल सकते हैं आप. तो आपने कर दिया bank account debit to debenture application account. उसके बाद आपने debenture application account को debit कर दिया and you credited the debenture account, the actual debenture account which will come into your balance sheet, which will be transferred from your general entries to your final accounts. तो आपने credit कर दिया debenture. इसका basic जो golden rule है, I will just repeat it, though it is of 9th class, but मैं repeat कर रहा हूँ. Debenture stands in the liability side of the assets, right? And that is why you can see here it is being credited. Why? Because this is a liability for you to pay off. एक तरीके से वो long term creditor है जिसको आप पैसे वापस करेंगे, right? Now, for application money refund or rejected applications, right? अब मान लीजिए कि किसी ने आपको acknowledge करके दे दिया money कि भाई I am ready to give you a debenture, but you don't need it or you want to cancel it. Right, so you will refund the money, you will reject the application. So what you will do, debenture application account debit, ऊपर देखिए जो debenture application account को आपने यहाँ पर receive किया था, credit किया था, उसको आपने वापस debit कर दिया to bank account because you are making the money refund, right? You are refunding the money, right? इसके नीचे proper narrations आएंगी. मैंने देखा था CT में बहुत सारे लोगों ने journal entries कर दी, उसके नीचे narration ही नहीं लिखी.
एक्सप्लेन तो करो किस चीज के लिए है वो, राइट? इफ यू आर डूइंग अ न्यूमेरिकल आंसर, थियोरी का क्वेश्चन है, इट्स अ डिफरेंट थिंग. या तो ऊपर एक्सप्लेन करोगे किस चीज की एंट्री है तो नीचे आपको लिखने की जरूरत नहीं है थियोरी के आंसर में. देन यू आर राइटिंग अ प्रैक्टिकल आंसर, न्यूमेरिकल का आंसर लिख रहे हैं, देन यू विल हैव टू गिव अ नरेशन एज वेल. एंड प्रॉपर फॉर्मेट ऑफ जर्नल विल बी मेड विद द यूज ऑफ स्केल. हाथ से टेढ़ी मेढ़ी लाइनें बनाकर सवाल मत सॉल्व करिएगा, ठीक? फॉर ट्रांसफर ऑफ एक्सेस एप्लीकेशन मनी टू अलॉटमेंट अकाउंट, ऑब्वियसली एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन अगर पैसे आपके पास ज्यादा आ जाते हैं तो वॉट यू विल डू, जितना पैसा आपके पास एप्लीकेशन मनी में ज्यादा आ गया, मान लीजिए एप्लीकेशन डिबेंचर 100 रुपए का है, आपने एप्लीकेशन पे 20 रुपए मांगे, somebody paid you 40 rupees, so what you will do, bank account debit to debenture application account 40 rupees, first entry. Second entry, debenture application account debit to debenture account 20 rupees. Third entry, debenture application account debit to debenture allotment account 20 rupees. ठीक, अब जब allotment money due हो गई, मान लीजिए वो 20 rupees ही है, so you will do debenture allotment account debit to debenture account 20 rupees. If allotment money is, for example, 40 rupees, then what will you do? Bank account debit to debenture allotment account 20 rupees आ गए आपके पास. Second entry will be debenture allotment account to debenture account 20 rupees or debenture allotment account to debenture allotment account debit 20 to debenture account 40. क्यों? क्योंकि पुराने 20 रुपए भी आप carry forward कर रहे हैं और नया debenture भी आप create कर रहे हैं, ठीक है? फॉर अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, अब आपने अलॉटमेंट मनी रिसीव कर लिया, ये एंट्री मैंने आपको पहले ही बता दी, राइट? एंड हाउ विल यू ट्रांसफर दैट मनी, ये पुराना एप्लीकेशन मनी से एक्सेस आया था वो यहाँ ट्रांसफर करेंगे, ये यहाँ ट्रांसफर करेंगे, और डिबेंचर अलॉटमेंट अकाउंट को डेबिट करेंगे, डिबेंचर अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे. फर्स्ट कॉल या फाइनल कॉल, बिल्कुल सेल जैसा आप शेयर्स की एंट्री करते हैं वैसी ही एंट्री यहाँ होगी. टेक्निकली देर इज नो डिफरेंस बिटवीन शेयर्स एंड डिबेंचर्स. If you look from the accounting entry perspective, दोनों ही आपके लिए liability है, दोनों ही pay off करनी पड़ेंगी whenever demanded by the shareholder or debenture holder. दोनों जिम्मेदारी है organization की कि वो owners को उसका पैसा वापस करे. के केस में owners, debentures के केस में debt providers, right? तो first call है, second call है, जितनी भी calls हैं उसके हिसाब से आप पैसे को debit और क्रेडिट करेंगे. इट इज अ वेरी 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 सिंपल थिंग. आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आई एम नॉट टू कंटिन्यू इनटू दैट. नाउ इश्यूएंस ऑफ डिबेंचर अगेंस्ट कंसिडरेशन अदर देन कैश. मान लीजिए कैश की बजाय कोई आपको एसेट दे देता है ऑन अलॉटमेंट, तो आप क्या करेंगे? एसेट्स अकाउंट को डेबिट करेंगे. वो फर्नीचर है, मशीनरी है, बिल्डिंग, प्लांट, वॉट एवर दैट इज, राइट? सो यू विल राइट एसेट्स अकाउंट डेबिट, वॉट एवर दैट नेम इज, to the vendor's account. Vendor का मतलब vendor नहीं लिखेंगे, जिस organization से आपने acquire करी है वो asset, that person is the vendor, that organization is the vendor, तो उसका नाम यहाँ आएगा. The second entry will be, the vendor will be given the debentures. Obviously उस vendor ने आपको debenture में cash देने के बजाय asset दे दी ना आपको, आप अब asset का use करके, asset से आप पैसे कमाएंगे, as a capital आप उसको use करेंगे. तो आप क्या करेंगे? वेंडर को डेटर बनाएंगे अपनी बुक्स में और डिबेंचर अकाउंट में उसका पैसा ट्रांसफर कर देंगे, क्लियर? अब वेंडर आपकी बुक से वाइप आउट हो गया, एसेट आपके पास आ गई और डिबेंचर आपके पास क्रिएट हो गया. जब अब आप एसेट के यूज पर जो उसको पैसा साल में एक बार देना है वो देंगे, चाहे वो रॉयल्टी हो, इंटरेस्ट हो, व्हाटएवर इट इज दैट यू विल पे, एट द एंड ऑफ द टेन्योर यू विल रिटर्न द एसेट टू द डिबेंचर होल्डर, प्रिंसिपल जैसे वापस करना है, ठीक है? Any questions till now? No. All okay? Yes, sir. Great. Debentures issued as collateral security. ठीक है, मैं अब इसको ध्यान से समझिए. Debentures can be issued to creditors, lenders, bankers, etc. Right? Certainly, the nominal value of such debenture is more than the loan amount. No cash is received thereon, and it is sort of additional security. The collateral security becomes effective if the loan is not repaid when due. As the loan is repaid, the debentures are automatically released. बहुत simple है कि जब आप loan लेते हैं bank में जाके, तो कई बार bank आपसे बोलता है कि कोई FD आप अपनी हमको एक दे दीजिए, अगर इस bank में आपकी कोई FD है तो. It's a very normal process.
So what you can do is you can go at the debenture to the bank. Though debenture ki value loan ki value se kam ho sakti hai. Collateral hamesha value kam hoti hai. Collateral isliye rakha jata hai ki aadmi ka kuch paisa mere paas daba raha hai. Kal ko wo nahi pay karna chah raha hoga to we can do something about it. ठीक है, तो वो जब आप लोन ले रहे हैं तो आप क्या एंट्री करेंगे? बैंक अकाउंट डेबिट टू लोन अकाउंट, लोन का नाम लिखेंगे, वॉट एवर दैट लोन इज एंड द पर्पसेस, राइट? लोन का क्लियर नाम आता है और लोन हमेशा क्रेडिट साइड में होगा. व्हाई? बिकॉज इट इज अ लायबिलिटी फॉर अस टू पे बैक. अब जब आप डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं टू समवन, राइट, तो आप क्या करेंगे? जब आप डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे? डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट क्रिएट करेंगे और डिबेंचर अकाउंट को क्रेडिट करेंगे. Why? Because you are giving it to the bank. Bank उसको अपने पास रख लेगा for some time. Right? इसलिए सस्पेंस अकाउंट क्रिएट करेंगे, क्योंकि कुछ टाइम के बाद जब आप रीपे कर देंगे लोन को तो वो डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट क्लोज हो जाएगा. When you repay the loan, आपको बैंक ऑब्वियसली आपकी जैसे FD वापस कर देता है, ऐसे ही आपको लोन रीपे हो गया, आपको आपकी डिबेंचर रिलीज करके दे देगा, राइट? तो डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट इज क्रेडिटेड एंड डिबेंचर अकाउंट इज डेबिटेड. वेरी वेरी सिंपल, राइट? क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? नो सर. नो सर. ओके, वो डिफरेंट टर्म्स ऑफ इश्यूएंस ऑफ डिबेंचर्स. फर्स्ट इज दैट यू इश्यू डिबेंचर एट अ प्रीमियम, राइट? वेदर यू इश्यू इट फॉर कैश और फॉर कंसिडरेशन अदर देन कैश, दोनों के केस में आप प्रीमियम पर इश्यू कर सकते हो, फेस वैल्यू से ज्यादा पर. जो प्रीमियम है दैट इज अ कैपिटल प्रॉफिट एंड इट हैज टू बी ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व अकाउंट. ये आपको पता है, शेयर प्रीमियम भी आप ऐसे ही करते थे, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर देते थे. बिल्कुल ऐसे ही डिबेंचर प्रीमियम अकाउंट को भी आप रिसीव करेंगे और ट्रांसफर कर देंगे. ठीक, ट्रांसफर किस में कर देंगे? कैपिटल रिजर्व अकाउंट में. कैपिटल नेचर का एक्सपेंडिचर है, गेन है, इट विल बी यूज्ड ओनली फॉर कैपिटल नेचर ऑफ एक्सपेंडिचर, राइट? कंपनी में आल्सो इश्यू डिबेंचर्स एट डिस्काउंट. जैसे इक्विटी में था कि आप डिस्काउंट पर इश्यू नहीं कर सकते, इसमें आप कर सकते हैं. डिस्काउंट इज अ सॉर्ट ऑफ अलाउंस ग्रांटेड टू द लेंडर्स इन कंसिडरेशन ऑफ देयर एक्सेप्टिंग अ लोअर रेट ऑफ इंटरेस्ट. अब आप 100 रुपए का डिबेंचर है, आपने 95 या 90 रुपए पे इश्यू कर दिया टू, इसलिए कि वो लोअर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे चार्ज करे. अब आपसे 100 रुपए का डिबेंचर 120 रुपए में लेगा तो लो इंटरेस्ट तो नहीं लेगा ना, ज्यादा इंटरेस्ट देगा ना, राइट? तो अगर आप मान लीजिए 10% डिबेंचर्स ले रहे हैं 100 रुपए के और आपने उसको 95 कर दिया, डिस्काउंट पे ऑफर कर दिया, तो कि वो 10 की बजाय 9% पे आपको दे दे, राइट? और अगर आपने उसको 120, 110 या 105 पे इश्यू कर दिया तो हो सकता है 10% का वो 10.5 या 11% आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर ले, राइट? डिस्काउंट जो आप ऑफर करते हैं, 100 रुपीज का डिबेंचर 95 बन जाता है, जो 5 रुपीज का डिस्काउंट का वैल्यू है, दैट इज अ लॉस फॉर यू एंड दैट विल बी रिटन ऑफ फ्रॉम द बुक्स ऑफ अकाउंट्स ओवर अ पीरियड ऑफ. ठीक है, क्लियर? Yes, sir. अब रिडम्पशन के टाइम पर जो जर्नल एंट्रीज हो सकती हैं, वो क्या जर्नल एंट्रीज हो सकती है? ठीक, व्हेन डिबेंचर्स इश्यूड एट पार एंड रिडीमेबल एट पार, दोनों कंडीशंस, 100 रुपीज का डिबेंचर 100 पे इश्यू हो रिडीम हो रहा है, तो एंट्री क्या होगी? बैंक अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर अकाउंट, 100-100, सिंपल. Clear? The second one, when debentures issued at discount and redeemable at par, 100 rupees per issue, 100 rupees ka debenture issue 95 pe hua, redeem 100 pe ho raha hai. Redeem 100 pe ho raha hai. So the entry will be bank account debit, discount on debenture account debit, 95 or 5 debit side mein aayenge, add to debenture account the face value of rupees 100. Why? Because 5 rupees aapke liye loss hai. When you will pay back, 100 रुपए आप वापस करोगे, दे आप 95 में रहे हो, 5 रुपए का आपने डिस्काउंट दिया है, वो डिस्काउंट आप राइट ऑफ करेंगे. When debentures issued at premium and redeemable at par, इसको बहुत ध्यान से समझिए,
आपने जब इशू किया तो वो प्रीमियम पे किया, रिडीम कर रहे हैं तो आप पार एट पार कर रहे हैं. सो यू आर रिसीविंग 120 रुपीज एंड पेइंग देम बैक 100 रुपीज. सो बैंक अकाउंट डेबिट 120 टू डिबेंचर अकाउंट फेस वैल्यू ऑफ 100 रुपीज इन द क्रेडिट साइड एंड टू प्रीमियम ऑन इश्यूएंस ऑफ डिबेंचर प्रीमियम रिसीव्ड व्हाटएवर दैट, क्योंकि क्रेडिट साइड में तो प्रीमियम रिसीव्ड ही होगा, राइट? दैट इज 20 रुपीज, राइट? व्हेन डिबेंचर्स इश्यूड एट पार एंड रिडीमेबल एट प्रीमियम, ये बहुत ध्यान समझिएगा. 100 रुपए पर आप इश्यू कर रहे हैं डिबेंचर को और रिडीम कर रहे हैं, मतलब उसको पे बैक कर रहे हैं 120 रुपीज पर, तो आप क्या करेंगे? तो आप करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट, कितना 100 रुपीज आपको मिला एट पार, आपने रिसीव किया डिबेंचर. लॉस ऑन रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर अकाउंट डेबिट, लॉस क्या है? जो 20 रुपए आपने प्रीमियम दिया एट द टाइम ऑफ रिडम्पशन, वापस जब आप पैसे दे रहे हैं प्रिंसिपल को तो 100 की 120 दे रहे हैं, तो 20 रुपीज लॉस हो गया आपके लिए, राइट? टू डिबेंचर अकाउंट 100, राइट? ऑब्वियसली डिबेंचर तो 100 रुपीज का ही था फेस वैल्यू. प्रीमियम ऑफ रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर अकाउंट 20, दैट इज ड्यू कर दिया आपने प्रीमियम जो रिडम्पशन पे आपको 20 रुपए देने हैं क्रेडिट साइड में. डेबिट साइड में आपके लिए लॉस है, क्रेडिट साइड लायबिलिटी, यू विल हैव टू पे 120. तो डेबिट और क्रेडिट साइड आपके लिए अमाउंट से बराबर होगी. अनदर कंडीशन दैट कम्स इज व्हेन डिबेंचर इज इश्यूड एट डिस्काउंट एंड रिडीम्ड एट प्रीमियम, इट इज ऑल्सो अ लॉस सिचुएशन. ठीक, फेस वैल्यू 100 रुपीज है, आपने इश्यू किया 95 पे और रिडीम कर रहे हैं 105 पे. ठीक, ये सिचुएशन है एग्जैक्टली. तो आप रिसीव कर रहे हैं जो अमाउंट उसको लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट 95, डिबेंचर डिस्काउंट अकाउंट 5 डेबिट में, लॉस ऑन इश्यू ऑफ डिबेंचर अकाउंट 10. क्यों? 105 माइनस 95 पे तो आपने दिया, 105 आप मतलब इश्यू 95 पे किया, आपको तो 95 रुपीज मिले टोटल, और आप वापस कितने कर रहे हो 105. सो बैंक अकाउंट डेबिट 95, डिबेंचर डिस्काउंट अकाउंट 5, लॉस ऑन इश्यू ऑफ डिबेंचर 10, टू डिबेंचर अकाउंट फेस वैल्यू 100, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर 5. क्लियर? एनी कंफ्यूजन? नो सर. कोई कंफ्यूजन है तो पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल, ये सब आप पढ़ चुके हैं. ठीक है जी, तो दिस इज व्हाट, दीज आर द कंडीशंस ऑन विच डिबेंचर्स आर इश्यूड एंड रिडीम्ड. ठीक है जी, कुछ क्वेश्चंस, कुछ एग्जांपल्स हैं, आई वांट यू टू गो थ्रू दिस. इसमें कैलकुलेशंस दिखाई हैं कि प्रीमियम कैसे कैलकुलेट करेंगे आप, एसेट्स ट्रांसफर होंगी तो कैसे ट्रांसफर होंगी, राइट? किस कंपनी के नाम से एसेट्स आएंगी, कैसे आएंगी, एटसेट्रा एटसेट्रा. इसके कुछ एग्जांपल्स दिए हैं और कुछ एंट्रीज दिखाई हैं कि कैसे डिबेंचर आता है, कैसे आप उसको खरीदते हैं, कैसे आप उसको रिडीम करते हैं, लॉस कैसे होता है, प्रीमियम कैसे कलेक्ट करते हैं, रिडम्पशन प्रीमियम पे होता है तो कैसे होता है, एट पार होता है तो कैसे होता है, उसकी कुछ एंट्रीज है. ठीक है, व्हेन यू आर एक्चुअली रिडीमिंग द डिबेंचर, मतलब जब आप प्रिंसिपल अमाउंट रिटर्न करने के पास आते हैं तो आपके पास कुछ मेथड्स होते हैं. द फर्स्ट मेथड इज दैट यू रिडीम द डिबेंचर आउट ऑफ योर कैपिटल, यू रिडीम द डिबेंचर आउट ऑफ योर प्रॉफिट्स, यू कन्वर्ट देम इनटू शेयर्स एंड यू बाय, व्हाट यू डू इज यू परचेज योर ओन डिबेंचर्स इन द ओपन मार्केट. चार तरीके से आप इसको कर सकते हैं. ठीक, तो अगर आप कैपिटल से इसको रिडीम कर रहे हैं डिबेंचर्स को, तो आप क्या करेंगे, जब अमाउंट आपका ड्यू हो गया, डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर अकाउंट, ये आपने ड्यू कर दिया. ठीक, जो कैपिटल पहले आपकी लायबिलिटी थी उसको आपने ड्यू कर दिया अकाउंट से. दूसरे डिबेंचर्स, दूसरी एंट्री में आपने क्या किया, पेमेंट कर दिया डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, राइट? तो आपका डिबेंचर राइट ऑफ भी हो गया बुक्स ऑफ अकाउंट से और उसका पेमेंट भी हो गया. ठीक, जो पहले आपने डिबेंचर क्रिएट किया था एट द टाइम ऑफ इश्यूएंस, वो यहां पर आपने रिडीम कर दिया.
ठीक, अमाउंट जो एक्चुअल अमाउंट ऑफ पेमेंट है उससे, क्लियर। ठीक, अब दूसरा आता है कि अगर आप प्रॉफिट से इसको रिडीम करना चाहते हैं, राइट, तो प्रॉफिट से कैसे रिडीम करते हैं? सबसे पहले प्रॉफिट से एक डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व बनाया जाता है। सो एवरी ईयर थ्रू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यू स्टार्ट क्रिएटिंग डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट। ये हमने पिछले यूनिट में पढ़ा था, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट इज क्रिएटेड ओनली फॉर डिबेंचर रिडेम्पशन, और किसी पर्पस के लिए आप इसे यूज नहीं कर सकते। तो प्रॉफिट एंड लॉस से हर साल कुछ प्रॉफिट प्लाव करके आप प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट टू डिबेंचर रिजर्व रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट क्रिएट कर लेंगे एवरी ईयर, और जब 5 साल या 10 साल के एंड में उसका पेमेंट करने का टाइम आएगा तब आप उस पैसे में से डिबेंचर को पेमेंट कर देंगे। कैसे पेमेंट कर देंगे? रिडेम्पशन के टाइम पे तो एंट्री होगी डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, वेरी सिंपल। ठीक, अब आप डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व में पैसा पड़ा हुआ है तो आप डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व से, सॉरी, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व से सीधा पेमेंट कर सकते हैं बैंक अकाउंट के थ्रू। डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट डेबिट राइट टू बैंक अकाउंट। अब इसके अंदर इन्होंने क्या किया है कि क्लोज करने के लिए एंट्री अलग से डाली है, अगर कुछ बैलेंस बचता है डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व में तो आप जनरल रिजर्व में डालेंगे। अगर एग्जैक्टली आपने पूरा अमाउंट ही उतना डाला है तो आप क्या करेंगे, डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट और डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट। क्लियर, कोई कंफ्यूजन? क्लियर। अब अगर कुछ बैलेंस बच गया है तो उस बैलेंस को आप जनरल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। बट अज्यूमिंगली आप करते क्या है कि अगर आपको 5 साल के बाद 5 लाख रुपए का पेमेंट करना है डिबेंचर्स का, तो हर साल के एंड में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को प्लाउ करके 1 लाख रुपए अपने पास निकाल लेते हैं। तो 5 साल के एंड में आपके पास 5 लाख रुपए हो जाते हैं, डिबेंचर रिजर्व का सीधे इस्तेमाल करते हैं आप फॉर द पेमेंट एंड इट इज क्लोज्ड। ठीक है जी, क्लियर। अब एक मेथड और है विच इज कॉल्ड सिंकिंग फंड मेथड। ठीक है, सिंकिंग फंड मेथड ही मैंने एक्चुअली आपको पढ़ाया है। इन दिस मेथड एवरी ईयर फिक्स्ड अमाउंट इज टेकन फ्रॉम द प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन अकाउंट, द अमाउंट इज इन्वेस्टेड आउटसाइड द बिजनेस इन सर्टेन सिक्योरिटीज। व्हेन द टाइम ऑफ रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर ऑफ सिक्योरिटी कम्स, सिक्योरिटीज आर सोल्ड आउट इन द ओपन मार्केट एंड अमाउंट्स आर यूज्ड फॉर रिडीमिंग द डिबेंचर्स। वेरी वेरी सिंपल, वेरी वेरी सिंपल। ठीक, आप हर साल कुछ पैसा निकालेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, जैसे ऊपर किया आपने, उस पैसे को बाहर मार्केट में इन्वेस्ट कर देंगे, उससे आपको रिटर्न्स मिलेंगे, राइट? जैसे ही रिडेम्पशन का टाइम आएगा उन सिक्योरिटीज को बेचेंगे, जो उसका एक्चुअल अमाउंट मिलेगा उसको कंपेयर करेंगे रिडेम्पशन के अमाउंट से और कैलकुलेशन कर देंगे, सिंपल। अब इसमें एंट्री क्या करेंगे, हर साल देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे, सिंकिंग फंड बना देंगे, 5 साल 5 एंट्रीज, 10 साल 10 एंट्रीज करेंगे, अमाउंट बन जाएगा। हर साल जब आप सिक्योरिटीज में उस पैसे को ट्रांसफर करेंगे तो क्या लिखेंगे, सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, यू आर पुटिंग मनी इनटू द सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट, राइट, फ्रॉम द सिंकिंग फंड। अब सेकेंड ईयर ऑनवर्ड्स आपको पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे सिंकिंग फंड पर, तो आप क्या लिखेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट टू इंटरेस्ट ऑन सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट, राइट? सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट के इंटरेस्ट को आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की क्रेडिट साइड में ट्रांसफर कर देंगे, इट कंट्रीब्यूट टू योर प्रॉफिट्स, राइट? अब मान लीजिए कि आपको किसी साल लॉस हो गया सिंकिंग फंड पर, किसी ऐसे फंड में आपने पैसे डाल दिए जिससे आपके पैसे चले गए, तो आप क्या करेंगे, लॉस ऑन सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, उल्टी एंट्री करेंगे इसकी। ठीक, इंटरेस्ट को आप ट्रांसफर कर देंगे सिंकिंग फंड अकाउंट में, और सिंकिंग फंड अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, और सिंकिंग फंड अकाउंट ऑब्वियसली एट द एंड ऑफ एवरी ईयर बनाते रहेंगे। जब आप पूरा अमाउंट रिसीव कर लेंगे इन्वेस्टमेंट का, तो आप लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट टू सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट। अब ये अमाउंट जो है ये इंटरेस्ट के साथ जितना टोटल अमाउंट है वो यहां आ जाएगा। ठीक, इन्वेस्टमेंट आपने बेच दिया,
प्रॉफिट आया तो सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट टू सिंकिंग फंड अकाउंट, लॉस आया तो सिंकिंग फंड अकाउंट डेबिट टू इन्वेस्टमेंट टू सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट अकाउंट, सीधी एंट्रीज मैंने जैसे आपको शुरू में बताया, राइट। डिबेंचर रिडम्पशन के लिए डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, राइट, और जो पैसा बचा उसको आपने सिंकिंग फंड अकाउंट से जनरल रिजर्व अकाउंट पर ट्रांसफर कर दिया, क्योंकि जिस नाम का फंड होता है यह रिजर्व होता है उसी नाम से यूज हो सकता है, इसलिए अगर कुछ भी पैसा बचा हुआ है सिंकिंग फंड अकाउंट में उसको तुरंत जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करो, अदरवाइज यू विल नॉट बी एबल टू यूज इट फॉर अदर पर्पसेस। मेथड ऊपर वाले से सेम है, द डिफरेंस इज दैट यू हैव इन्वेस्टेड आउटसाइड, इज नो डिफरेंस। ठीक, इंश्योरेंस पॉलिसी में नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन इट इन डिटेल, सिंपल, जितना पैसा आपको पे करना है डिबेंचर के लिए उसका आपने इंश्योरेंस करा लिया, आपने इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद ली उससे, ठीक, और उसको डिबेंचर रिडम्पशन फंड अकाउंट नाम दे दिया, डिबेंचर रिडम्पशन फंड अकाउंट की पॉलिसी करवा ली, जब साल 5 साल खत्म हुए उस पॉलिसी को मैच्योर करा लिया, उस पॉलिसी को डिबेंचर रिडम्पशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, बैंक अकाउंट, सॉरी डिबेंचर अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, अगर कोई बैलेंस बचा है तो उसको ट्रांसफर कर देंगे जनरल रिजर्व अकाउंट में। ठीक, एनी कंफ्यूजन? नो सर। नो सर। ओके, ग्रेट। यहां हम